दूंगा, थोड़ी सी गाड़ी दाबेंगे अभी। गुड मॉर्निंग दोस्तों, स्वागत है आपका आज एक नई वीडियो में। तो आज हम जा रहे हैं मेले में घूमने के लिए। आप लोगों को दिखाऊंगा, काफी भीड़ है मेले में। फिलहाल अभी बारिश पड़ रही है, आप चलते हैं फिलहाल आज मेले में, दिखाते हैं। रोड साफ हो जाएगी, रास्ता वास्ता साफ हो जाएगा तो आपको नज़ारे भी दिखाऊंगा। बस ये अभी तो फिलहाल बारिश पड़ रही है। तेल डलवा रहे हैं फिलहाल, तेल का मीटर चल रहा है। इससे तो अच्छा ही है। मैं इधर को गाजियाबाद जाता हूँ डेली। अभी फिलहाल बारिश अभी भी पड़ रही है यार, ये शाम नहीं जा रहा रास्ता ही। जाम जा रहे हैं मेले में, बारिश बहुत तेज पड़ रही है, पब्लिक बहुत जा रही है। जब बारिश बंद हो जाएगी तो हम भी मेले में घूमने जाएंगे। थोड़ी सी दाब चल, मैं दिखवाऊंगा, मैं बता दूंगा। थोड़ी सी गाड़ी दाबेंगे अभी। दबा इधर को कर बस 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 पीछे कर ले, पीछे कर पीछे कर। हाँ कर, थोड़े से अंदर को। बस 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 होगी बस होगी। आ जा, बिल्कुल सीधी है, रास्ते के अंदर कोई है। ताजमहल जैसा, बिल्कुल मंदिर जैसा ताजमहल हो है। इनको ताजमहल जैसा बिल्कुल मंदिर। इतनी भीड़ ना बारिश में, वैसे सही है, काफी बहुत भीड़। बता मैं अंदर तक जा रही है। प्रसाद न ले, मैं प्रसाद, हाँ तो प्रसाद ले लेंगे आगे से, अंदर से आगे न मिला भैया से ले लेंगे ना प्रसाद, भैया से यहाँ अंदर से अंदर तो इधर से ले लेंगे। आज का पहले कितनी गारा हो रही बारिश में, यहाँ पे बड़े संभाल के पैर रखने पड़ेंगे। प्रसाद न लेंगे वहाँ से, वो रहा, वहाँ से ले लेंगे प्रसाद। मौसम ऐसा हो रहा है, बारिश पड़ रही है अभी फिलहाल, बहुत तेज होगी। फिर बारिश अभी बंद हुई थी तो फिर से पड़ने लग गई। 4 घंटे कम से कम ये खड़े इधर, वहाँ भी खड़े आवाज मार रहे। तो हमने अभी यहाँ से वो लिया है, कपड़े टांगने वाली रस्सी, यहाँ से पीछे से लिया है। समस्या ये है खड़े होने की समस्या ज्यादा तगड़ी है। इधर गाड़ी वाड़ी है, तू गाड़ी इधर ये भी है, इधर ये बेबी डॉल, इसका नाम बेबी डॉल। देखिए छोटा करके दिखाता, देखिए ये देख, इधर घूम रहा आराम से, बढ़िया एकदम। अरे पानी माथे पे गिर गया रे। इधर आ जा, इधर 50 का माल है, हर माल 50 का। बारिश बहुत तेज पड़ने लगी है। सिंदूर बहगा सकला इसका चल रहा है, गाड़ी तो ना है, सब बाहर से खड़े हो है। किट्टू आराम से, रपट मत दीजिए, इतनी गार हो रही। अरे ना गिरने की, अरे ना गिरा, पकड़ रखी, जब तक पकड़ है तब पकड़ने की है। इतनी गार हम आराम से, किट्टू तेरी गाड़ी पाड़ी ना मिल जाए मट्टी में। तो फिलहाल अभी चलने की तैयारी कर चुके हैं, क्योंकि बारिश वगैरह सब बंद हो गई है और हम घूम काफी लिए, बारिश में घूमे। जैकेट वैकेट सब गीली होगी, ये मेरी शर्ट वर्ट सब गीली होगी, इसलिए अब निकलने की तैयारी हो रही है। तो हम वहाँ से निकलने के बाद में जैसे ही हम रास्ते में आए तो हमने गाड़ी रोकी, तो हमने देखा गाड़ी पे कितनी गंदी हो रही गाड़ी। क्या करेगा पेंसिल का, दवाई लेकर जाइए, पेंसिल लिया मांगते हैं। गाड़ी कितनी गंदी हो रही देखिए।